हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर मोना और आज मैं आपके साथ एक 5 स्टेप रेमेडी फॉर कोरोना वायरस रिकवरी शेयर करने जा रही हूं। अगर आप कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड नहीं हैं तो भी अगर आप इस रेमेडी को अपनी डेली रूटीन में शामिल करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो आइए जानते हैं क्या है वो 5 स्टेप रेमेडी। स्टेप नंबर 1, हॉट वाटर। हॉट वाटर बहुत इम्पॉर्टेंट है कोरोना वायरस की रिकवरी में। हॉट वाटर आप किसी भी तरीके से पी सकते हैं। आप सुबह उठकर या रात को सोने से पहले पानी में एक चुटकी नमक मिलाकर पी सकते हैं, या फिर आप सुबह उठकर एक गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू निचोड़कर पी सकते हैं। इससे आपकी विटामिन सी की कमी भी पूरी होगी। और आप हॉट वाटर का काढ़ा भी बना सकते हैं, पर याद रखें काढ़ा हमेशा रात को सोने से पहले ही पिएं, उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। काढ़ा बनाने की विधि मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। स्टेप नंबर 2, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी इफेक्टिव, स्टीम। एम्स के एचओडी ने भी कहा है कि यदि आप रोज़ 6 to 7 मिनट्स ऑफ स्टीम लेंगे तो आपकी नेज़ल पैसेज और थ्रोट में अगर कोई बैक्टीरिया है तो वो क्लीन हो जाएगा। स्टीम आप 2 तरीके से ले सकते हैं। या तो आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें पानी डालकर स्टीम ले सकते हैं, या फिर एक और तरीका है जिससे कि आप स्टीम ले सकते हैं जो कि बहुत इफ़ेक्टिव है। तो आइए जानते हैं वो दूसरा तरीका क्या है। आप देख सकते हैं यहाँ मैंने एक पतीले में 2 ग्लास गर्म पानी लिया है और उसके अंदर मैंने 2 चम्मच अजवाइन और 3 से 4 लौंग डाल दिए हैं और अब हम इसे 3 से 4 मिनट तक उबलने देंगे। आप देख सकते हैं पानी में अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब हम इसे 3 से 4 मिनट तक उबलने देंगे और फिर इस पानी से हम स्टीम लेंगे। तो आपने देखा हम दूसरे तरीके से कैसे स्टीम ले सकते हैं। अजवाइन और लौंग की स्टीम कफ एंड कोल्ड में बहुत इफ़ेक्टिव है, तो प्लीज़ आप ये स्टीम लीजिए। स्टेप नंबर 3, विच इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट, सपोर्ट। जब भी कोई इंसान बीमार होता है या उसे कोई भी डिज़ीज़ हो जाता है तो वो फिज़िकली ही नहीं इमोशनली भी बहुत वीक हो जाता है, वो बहुत वनरेबल हो जाता है, उसका मोराल डाउन हो जाता है, उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है। और कोरोना वायरस जैसी डिज़ीज़ में बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अगर हमारा कोई भी फैमिली मेम्बर, हमारा कोई भी रिलेटिव अगर इससे इन्फेक्टेड है तो हमें उसे इमोशनली सपोर्ट करना है। अगर आप उनके लिए फ़िज़िकली प्रेजेंट नहीं हो सकते तो प्लीज़ उनके साथ वर्चुअली प्रेजेंट रहिए। आप उन्हें वीडियो कॉल कर सकते हैं, उनके साथ चैट कर सकते हैं, उन्हें नॉर्मल कॉल कर सकते हैं। सो प्लीज़ उन्हें इमोशनल सपोर्ट दीजिए, उन्हें ये शो कीजिए कि आप हमेशा उनके साथ हैं और वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आपको उनको लव एंड केयर देना है। लव एंड केयर से आधे तो वो वैसे ही ठीक हो जाएंगे। हमें उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाए रखना है, उनका मोराल बनाए रखना है, उनको इमोशनली स्ट्रॉन्ग बनाए रखना है ताकि वो जल्दी जल्दी रिकवर करें और अच्छे से रिकवर करें। क्योंकि कोई भी इंसान अगर बीमार होता है तो वो इमोशनली वीक हो जाता है। इस बात का हमें ध्यान रखना है। हमें उनके लिए हमेशा अवेलेबल रहना है, उन्हें ये शो करना है कि हम हमेशा उनके साथ हैं ताकि वो अच्छे से रिकवर कर पाए, जल्दी रिकवर कर पाए। इमोशनल सपोर्ट टू इन्फेक्टेड पीपल इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। इसका हमें बहुत ध्यान रखना है। स्टेप नंबर 4, लिक्विड्स बहुत ज़रूरी हैं कोरोना वायरस इन्फेक्शन में, क्योंकि गर्मियों का सीज़न है, वैसे भी हमारी बॉडी जो है डिहाइड्रेटेड हो जाती है और अगर हमें फीवर होता है तो हमारी बॉडी डिहाइड्रेटेड होना शुरू हो जाती है। तो हमें उसे हाइड्रेटेड रखना है। वो हम कैसे रखेंगे? लिक्विड से। लिक्विड आप किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं। आप जूस पी सकते हैं, मौसमी का जूस पी सकते हैं, आप ऑरेंज जूस पी सकते हैं, नींबू पानी पी सकते हैं,
आप हल्दी वाला दूध पी सकते हैं। तो हमें नारियल पानी पी सकते हैं जो कि बहुत अच्छा होता है। तो हमें ट्राई करना है कि हमारी बॉडी जो है हाइड्रेटेड रहे, लिक्विड से हाइड्रेटेड रहे, हमें अपनी बॉडी को हाइड्रेटेड रखना है। स्टेप नंबर 5, प्रोन लाइन। हमें हमारी बॉडी का ऑक्सीजन लेवल जो है वो मेंटेन रखना है। वो कैसे होगा? प्रोन लाइन से। हमें रोज़ आधा घंटा प्रोन लाइन प्रैक्टिस करना है, अपने पेट के बल लेटना है। अपने पेट के बल लेटने के लिए हमें एक तकिया अपनी गर्दन के नीचे लगाना है, एक तकिया अपने पेट के नीचे पेल्विक रीजन में लगाना है और एक तकिया अपने घुटने के नीचे लगाना है और उल्टे लेटना है आधे घंटे के लिए। इससे क्या होगा कि हमारी बॉडी के ऑक्सीजन लेवल्स जो हैं वो मेंटेन रहेंगे, जो कि बहुत अच्छा है। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, ये 5 स्टेप रेमेडीज़ हैं जो कि बहुत इजी हैं। इन्हें आप अपनी ज़िंदगी में अपनाइए और अच्छे लगे तो प्लीज़ शेयर कीजिए। थैंक यू।